जब आसमान से उम्मीद टूटी दिखे तब जमीन पर इंसानियत कई बार खड़ी मिलती है। भारतीय वायुसेना का माइक्रोलाइट एयरक्राफ्ट ड्यूटी पर था, लेकिन अचानक इंजन फेल हो गया। हवा में काफी देर तक चक्कर लगाता रहा, हर पल जिंदगी और मौत के बीच, और फिर विमान गिरा तालाब में। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं हुई। जैसे ही हादसा हुआ, प्रयागराज के लोग दौड़ पड़े। कोई नाम नहीं पूछा, किसी ने कोई पहचान नहीं देखी, बस एक ही सोच थी कि किसी की जान बचानी है। किसी ने रस्सी पकड़ी, किसी ने पानी में छांग लगाई, और कुछ लोगों ने सिर्फ दुआओं से हौसला दिया। दोनों एयरफोर्स क्रू मेंबर्स जो हैं वो सुरक्षित निकाले गए, जिंदा और सलामत। ये सिर्फ एयरफोर्स की ट्रेनिंग नहीं थी, बल्कि ये प्रयागराज वालों की इंसानियत थी। आज देश ने देखा, हीरो सिर्फ वर्दी में नहीं होते, कई बार कभी कभी वो आम लोगों में भी होते हैं। सैल्यूट टू इंडियन एयरफोर्स, सैल्यूट टू प्रयागराज, और इंसानियत अभी जिंदा है।